अक्सर आप देखते होंगे कि ज़्यादातर लोग खाना खाने के बाद बच जाने वाली चीज़ों को फ्रिज में रख देते हैं। ऐसे में हम सोचते हैं कि वह फ्रेश रहेगी और अब इनका सेवन करने से सेहत को भी कोई नुकसान नहीं होगा, साथ ही खाने की बर्बादी भी बच जाएगी। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिन्हें फ्रिज में रखना आपके लिए खतरनाक साबित हो सकता है। इन्हीं चीज़ों में से एक है आलू। जी हाँ, आलू को भूलकर भी फ्रिज पर नहीं रखना चाहिए। जानिए आखिर क्यों। जब आप आलू फ्रीज में रखते हैं तो फ्रीज का टेम्परेचर आलू के मौजूद स्टार्च को शुगर में कन्वर्ट कर देता है। ये शुगर आगे जाकर रिएक्ट करती है जो कि एक खतरनाक केमिकल में बदल जाता है, जिसके कारण आपको कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी हो सकती है। अब इस पर फूड स्टैंडर्ड एजेंसी द्वारा किए गए एक रिसर्च के अनुसार फ्रीज में रखे आलू को जब बेक या फिर फ्राई करते हैं तो आलू में मौजूद शुगर के गुण अमीनो एसिड एस्परेगिन के साथ मिल जाते हैं, जिसके कारण एक्राइलामाइड नामक खतरनाक केमिकल क्रिएट होता है। अमेरिकन कैंसर सोसाइटी की माने तो वैसे खाद्य पदार्थ जिनमें स्टार्च पाया जाता है जो अब फ्राइंग, रोस्टिंग या बेकिंग के जरिए हाई टेम्परेचर के संपर्क में आते हैं, तब उन्हें एक्राइलामाइड नामक का केमिकल पाया जाता है। इस केमिकल का इस्तेमाल पेपर बनाने, प्लास्टिक बनाने और यहाँ तक कि कपड़ों को डाई करने में भी होता है। इस बारे में पहली बार रिसर्च साल 2002 में हुई थी, जिसके बाद से कई शोध हो चुके हैं। इसके बाद ये बात सामने आई कि जो लोग ज़्यादा टेम्परेचर में पके स्टार्च वाले खाद्य पदार्थ का सेवन करते हैं उन्हें अलग अलग तरह के कैंसर होने का खतरा ज़्यादा होता है। अब सबसे बड़ी समस्या होती है कि अब इसका सेवन कैसे करें। तो हम आपको बता दें कि इसे आप नॉर्मल टेम्परेचर में ही रखें। इसके साथ ही ज़्यादा टेम्परेचर में पकाने से इसे बचना चाहिए। क्योरेन हेल्डेक्स से रिजवान खान की रिपोर्ट।